मुजफ्फरपुर में इन दिनों बदलते मौसम का असर बच्चों के स्वास्थ्य पर साफ दिखाई दे रहा है। सुबह गर्मी और शाम ठंड के कारण बच्चे तेजी से बीमार पड़ रहे हैं। एसकेएमसीएच के शिशु विभाग और केजरीवाल अस्पताल में रोजाना 400 से अधिक बच्चे इलाज के लिए पहुंच रहे हैं। इनमें से 20 से 30 बच्चों को गंभीर स्थिति में भर्ती करना पड़ रहा है। चिकित्सकों के अनुसार मौसम में उतार चढ़ाव और प्रदूषण की वजह से अस्थमा, सर्दी जुकाम, बुखार, जॉन्डिस, ब्रोंकाइटिस और एलर्जी के मरीज बढ़ गए हैं। शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर राजीव कुमार का कहना है कि सर्दियों में श्वसन तंत्र संबंधी बीमारियां तेजी से फैलती हैं, खासकर छोटे बच्चों और नवजातों में। मामूली सर्दी खांसी को अनदेखा करना खतरनाक साबित हो सकता है। उन्होंने बताया कि कम प्रतिरोधक क्षमता वाले बच्चों में निमोनिया और सांस लेने की समस्या के मामले भी बढ़ रहे हैं। ऐसे में माता पिता को बच्चों की सेहत पर विशेष ध्यान देने और जरूरत पड़ने पर तुरंत डॉक्टर से संपर्क करने की सलाह दी गई है। आरी 132 नंबर। ठीक देना है, सब ठीक है। तू ना ले तो सन्नाटा हो जाता, कैसे करके काम निकला। चेंजेज आया है, उसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट बच्चों पर पड़ रहा है। वायरल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा है। वायरल इन्फेक्शन के कारण उनको दम फूलने की जो शिकायत होती है, ब्रोंकियोलाइटिस, ब्रोंकाइटिस और निमोनिया बहुत ज़्यादा कॉमन आ रहा है। और अभी डायरिया का केसेज कुछ बच्चों में, बड़े बच्चों में, कुछ बड़े बच्चों में जॉन्डिस का भी केस आ रहा है। और इस मौसम में खासकर स्किन डिजीज़ भी बहुत हमको मिल रहा है। तो वायरल के लिए तो हम बताते हैं कि बच्चों को सुबह में खासकर घर से बाहर क्यों निकालते हैं। जब ज़रूरी हो तो निकालिए, और जब भी ज़रूरी हो तो पूरा कपड़ा पहना के निकालिए। आज भी लोग अभी गर्मी वाले ड्रेस में बच्चा को ले आते हैं। आप देख रहे हैं कि मैं पंखा बंद करके काम कर रहा हूँ, और बच्चे को ले आते हैं कभी कभी गर्मी वाले ड्रेस में, टी शर्ट पहना कर, हाफ सैंडो गंजी पहना के बच्चे। तो इस पर गार्जियन को देखना पड़ेगा कि हम जब बच्चे को लेके जाएं तो उसको फुल बाजू का शर्ट पहनाएं, पूरा कवर करके रखें बच्चों को कि ठंड नहीं लगे हों। यह प्रिकॉशन करना है। खाने पीने में जो खाने पीने वाले बच्चे हैं, जो माँ का दूध पीते हैं, माँ का दूध रेगुलर पिलाएं, चाहे डायरिया कितना भी होता हो, माँ का दूध ज़रूरी है। और जो बच्चे बड़े हैं उनको ताज़ा खाना और फल ताज़ा दें, बाहर का चीज़ कुछ भी ना दें, क्योंकि फूड पॉइजनिंग भी तो हो सकता है ना। बाहर का लोग, बहुत लोग स्कूल जाता है बच्चा तो बाहर का चीज़ बहुत खा लेता है। कितने बच्चे प्रतिदिन आ रहे हैं? देखिए, सिर्फ मेरे पास आज 200 से ऊपर पेशेंट, सिर्फ मेरे पास। और ओपीडी में लेके हमको लगता है कि 400 के लगभग पेशेंट आए हैं। और ये अमूमन चल रहा है लगातार।